बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और जैक लेकर आए हैं आपकी खिदमत में। ये रावलपिंडी रजिस्टर्ड गाड़ी है और ये मॉडल है 2018 का। आपको सारी इसकी डिटेल बताएंगे, अंदर से लेके बाहर तक, आगे पीछे सारी दाएं बाएं सारा आपको दिखाएंगे भी सही गाड़ी। और वीडियो के साथ जुड़े रहें, आपको इसकी लोकेशन और डिमांड भी बताई जाएगी। ये बैक साइड देखें आप, इसकी बिल्कुल फ्रेश गाड़ी है और शौकिया लोगों की पसंद है। और जिस तरह आपको पता है कि ज़िला खुशाब के जो लोग हैं वो इसको बड़े शौक़ से संभाल के रखते हैं इस गाड़ी को। ये आप इसकी लेफ़्ट साइड देख लें, बड़ा हिस्सा लगा हुआ है इसके अंदर, बड़ी ट्यूब लगी हुई है और जंगला बहुत ज़बरदस्त खुशाबी जंगला बहुत ही प्यारा लगा हुआ है। आगे भी बम्पर है और पीछे भी बम्पर है। आपको इसका इंटीरियर भी दिखाएंगे और इसकी लास्ट पे आपको डिमांड भी बताएंगे। 2018 मॉडल और रावलपिंडी रजिस्टर्ड गाड़ी है ये आप इसकी मुकम्मल लेफ़्ट साइड देख लें, कहीं से कोई मेजर या माइनर एक्सीडेंट नहीं है। इस चीज़ की आपको गारंटी दी जाएगी। इसकी लोकेशन मैं आपको बता दूं, ज़िला खुशाब रोडा थल इसकी लोकेशन है। ये इंटीरियर देखें आप इसका, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत तैयार कराया गया है। स्टीयरिंग कवर देख लें और सीट कवर देख लें और छत के ऊपर भी कोशिश की गई है। ये राइट साइड वाले डोर की सीलें देखें, बिल्कुल अपनी जेन्युइन हालत में पड़ी हुई है, अंदर से और बाहर से भी। उसके बाद आपको दूसरी साइड भी दिखाएंगे। ये दूसरी साइड की गुलाई देखें आप, ये भी साफ़ सुथरी है, ज़रा सी भी खराश नहीं है, अंदर से भी कोई खराश नहीं है, बहुत संभाल के रखी हुई थी। ये डोर देखें आप इसका, कहीं से कोई लीकेज या कोई वो क्या कहते हैं उसको, जंग आलूद, कहीं से भी कोई रस्टेड वगैरह नहीं है। ये आप इसका केबन देख लें, बेदाग, कहीं से कोई टूटा हुआ भी नहीं है। तो दोस्तों, इस गाड़ी की जो लास्ट डिमांड है वो 33 लाख है। डिस्क्रिप्शन पे नंबर है, आप रब्ता करके डील बना लें। अल्लाह हाफ़िज़।